ये देखो क्रो, मज़े आ रहे हैं इनको। नमकीन इस बारी की पसंद आई इनको। पिछली बारी मैं लाई थी, हमेशा अक्सर लाती हूँ मोटी वाली, आ गई कुछ ज़्यादा ही, वो इनको कम पसंद आई। उसको पानी में डुबो डुबो के खाते थे। इस बारे में थोड़ी बारीक लेके आई तो ये खूब शौक से खा रहे हैं। देखो झटाझट फटाफट। देखो कुछ नीचे भी गिर गई नमकीन, तो नीचे भी उतर आए। नीचे कबूतरों का दाना भी रखा हुआ। अभी जैसे अभी कबूतर इधर उधर कहीं हो गए हैं, चले गए हैं। अभी थोड़ी देर में देखना सारे कबूतर आ जाएंगे। वो देखो इस तरफ भी आ गए। वहाँ भी मैंने थोड़ी सी नमकीन रखी।